अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे छींक आने की छींक के बारे में अहकामात। जब किसी को छींक आए तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। सुनने वाला कहे यरहमुकल्लाहु, यानी अल्लाह ताली आप पर रहम फरमाए। फिर जिस छींक आए वो कहे यहदिकुमुल्लाहु, यानी अल्लाह ताली तुम्हें हिदायत दे। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे छींक आने की छींक के बारे में अहकामात। जब किसी को छींक आए तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। सुनने वाला कहे यरहमुकल्लाहु, यानी अल्लाह ताली आप पर रहम फरमाए। फिर जिस छींक आए वो कहे यहदिकुमुल्लाहु, यानी अल्लाह ताली तुम्हें हिदायत दे।